ये है जारूगो वाटरफॉल जो स्वात के इलाके में आता है। ये पेशावर से तकरीबन 235 किलोमीटर दूर और आपको पेशावर मोटरवे से जाना है स्वात। देन आपने पहुंचना है मटा। मटा के इलाके से एक गांव जाता है जिसे कहते हैं चुपरिया। ख्याल से आगे आप जाएंगे तो वहाँ पे आपको मिलेगा एक जीप पार्क, जहाँ पे आप जीप पार्क करेंगे और वहाँ से आपने हाइकिंग करनी है। हाइकिंग तकरीबन 45 मिनट का हो, जो 45 मिनट के बाद आपको मिलेगा जारूगो वाटरफॉल।